दोस्तों अक्सर ट्रेन में चढ़ने के दौरान यात्री के साथ कई बार ऐसी घटना सुनने और देखने को मिलती है, इसलिए हमेशा आप इन सब चीजों से थोड़ा सावधान रहें। आखिर क्या है मामला, आइए जानते हैं। दरअसल जब भी कोई ट्रेन पकड़ने के लिए जाता है, ज्यादातर ट्रेन आने के दौरान उस ट्रेन में चढ़ते समय गेट पर काफी भीड़ हो जाती है और इसी चीज का कुछ लोग फायदा उठाते हैं। ऐसे ही एक वायरल वीडियो सोशल मीडिया पर देखने को मिली है और यह वीडियो रियल है या स्क्रिप्टेड इसकी कोई जानकारी नहीं है। इस वायरल वीडियो में नजर आ रहे 3 लोग प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं और ट्रेन आती है और एक शख्स आसानी से उस ट्रेन में चढ़ जाता है, दूसरा शख्स भी ट्रेन में चढ़ता है। फिर उसी वक्त तीसरा व्यक्ति उसके पीछे ट्रेन की ओर बढ़ता है और उसके पॉकेट से कुछ सामान निकालकर वहां से भाग जाता है। दूसरे व्यक्ति को कुछ पता ही नहीं चला कि उसके साथ आखिर हुआ क्या है और ऐसे ही ट्रेन या रेलवे प्लेटफॉर्म पर आपके सामान गायब होते हैं। तो ट्रेन में सफर के दौरान इन सब चीजों का जरूर ध्यान रखें। इस घटना को लेकर आपका क्या विचार है, कमेंट में लिखकर जरूर बताना।